हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू द लेक्चर। और आज का ये लेक्चर है टेस्ट वीडियो के लिए। इसमें जो यूज़ किया गया है वो बोया M1 माइक्रोफोन यूज़ किया गया है और साथ ही साथ कैमरे का कॉन्ट्रास्ट बढ़ाया गया है। जो एपर्चर है वो है हमारा 4.0, ISO है 400 और उसके अलावा शटर स्पीड है 1.25 और फ्रेम रेट है 24 FPS। ठीक है, तो एक टेस्ट वीडियो है और इसी वीडियो के बेसिस पे देखा जाएगा कि आने वाले वीडियोस किस तरीके से बनाए जाएंगे, लैपटॉप से बनाए जाएंगे या फिर माइक्रोफोन से बनाए जाएंगे। एक्चुअल में लैपटॉप से बनाने में प्रॉब्लम ये है कि इसमें एडिटिंग में टाइम काफ़ी ज़्यादा कंज्यूम होता है और वीडियोस काफ़ी लेट में आते हैं। आज कोशिश करेंगे कि अगर वीडियोस डायरेक्टली इस माइक्रोफोन को कनेक्ट करके बनाया जाए तो उसकी क्वालिटी कैसी रहेगी, वीडियो क्वालिटी कैसी रहेगी, ऑडियो क्वालिटी कैसी रहेगी और तमाम चीज़ों के बारे में देखेंगे। थैंक यू सो मच। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। बाय बाय।